हेलो दोस्तों, मैं पवन कुमार साहू माइक्रोवेव के एक टेक्नीशियन हूँ। आज हम एक कस्टमर के घर में आए हैं। इनका सैमसंग का माइक्रोवेव है। एक्चुअली ये माइक्रोवेव जब चलता है तो बहुत ज़्यादा साउंड करता है। देखते हैं क्या प्रॉब्लम होता है। इसको चालू करते हैं। हाँ, देखिए इस तरह का आवाज़ जब भी करेगा तो ये फ़ैन मोटर का आवाज़ है। इसमें बिना सोचे पूरा फ़ैन मोटर चेंज कर दीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।